हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुमन। आप देख रहे हैं सुमन टेक्नो। दोस्तों, बहुत दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया हूं क्योंकि दोस्तों मैं बीमार था बहुत दिन से और YouTube की कम्युनिटी टैब में भी कल पोस्ट किया था। आज भी तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी दोस्तों आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आना था, इसलिए दोस्तों ये वीडियो आज मैं शूट कर रहा हूं। और आज भी मेरा जो आवाज है वो उतना लाउड भी नहीं मिलेगा और आप लोगों के साथ उतना एंगेज्ड भी नहीं कर पाऊंगा, तो उसके लिए दिल से सॉरी। ऐसे भी दोस्तों आज मैं गर्मा गर्म कंपैरिजन वीडियो लेकर आ गया हूं। Xiaomi दोस्तों ग्लोबली लॉन्च कर दिया है Mi Note 10 और चाइना में लॉन्च कर दिया है Mi CC9 Pro। दोनों सेम स्मार्टफोन है लेकिन अलग अलग नाम में लॉन्च किया है। दोनों फोन में ही आपको सेम स्पेसिफिकेशन देखने को मिलता है। दोनों फोन में ही आपको 108 मेगापिक्सल पेंटा कैमरा के साथ देखने को मिलता है, जो कि काफी अच्छी बात है। और जिस प्राइस में लॉन्च किया है उसी प्राइस के आसपास Realme भी चाइना में एक स्मार्टफोन लॉन्च किया है, Realme X2 Pro, और ये 20 नवंबर को इंडिया में आएगा। तो आज इस वीडियो में इन दोनों फोन के बीच डिटेल कंपैरिजन करूंगा और मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों फोन से कौन सा फोन वैल्यू फॉर मनी फोन या कौन सा फोन के लिए आपको इंतजार करना चाहिए। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी बजा देना, लाइक करना मत भूलिए। तो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं दोनों फोन का बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन के बारे में। Mi Note 10 में आपको बैक साइड की तरफ ग्लास बैक दिया है, डुअल टोन कलर देखने को मिलता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया है। जबकि Realme X2 में भी सेम बैक साइड की तरफ ग्लास बैक दिया है, डुअल टोन कलर देखने को मिलता है, एक प्रीमियम जैसा फील देता है अगर आप हाथ में लोगे तो, और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया है। डिस्प्ले के बारे में बात करा जाए, Realme X2 Pro में आपको देखने को मिलता है 6.5 इंच का फुल HD प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले, यानी कि जो डिस्प्ले एक्सपीरियंस है वो काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे वाटर ड्रॉप नॉच भी दिया गया है। Mi Note 10 की बारे में बात करा जाए, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है 6.47 इंच का फुल HD प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले। दोस्तों यहाँ पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन तो दिया है, लेकिन गाइस जो एजेस है ना दोस्तों वो कार्प है, जिसके वजह से जो लुक है वो कमाल का लगता है। और इसी प्राइस में Xiaomi पहली बार कार्प डिस्प्ले लेकर आया है। बात करते हैं दोस्तों कैमरास के बारे में। Mi Note 10 में आपको पेंटा कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और इसमें जो प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर जो आता है 1.7 एपर्चर के साथ, जो सेकेंडरी सेंसर 12 मेगापिक्सल का 2.0 एपर्चर के साथ आता है टेलीफोटो लेंस, जो थर्ड सेंसर 5 मेगापिक्सल का वो दोस्तों यहाँ पे ऑप्टिकल जूम के लिए यूज किया जाएगा, जो फोर्थ सेंसर 20 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस, जो फिफ्थ सेंसर 2 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड माइक्रो लेंस। अभी स्मार्टफोन में इतना सारा कैमरा आने लगा कि मैं क्या बताऊं। यहाँ पे जो सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है, जबकि Realme X2 Pro में आपको बैक साइड की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का 1.8 एपर्चर के साथ आता है, जो सेकेंडरी सेंसर 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस, जो थर्ड सेंसर 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस, जो फोर्थ सेंसर 2 मेगापिक्सल का ये दोस्तों डेप्थ एनेबल करने के लिए यूज किया जाएगा। सेल्फी में यहाँ पे देखने को मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। ऑब्वियसली दोस्तों कैमरे के मामले में Mi Note 10 आगे जाता है और Mi Note 10 में काफी अच्छा पिक्चर क्वालिटी भी देखने को मिल जाएगा। बैटरीज के बारे में बात करा जाए, Realme X2 Pro में आपको देखने को मिलता है 4000 mAh की बैटरी, फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड दिया है, सुपर वुक चार्जिंग फ्लैश चार्ज, 50 वाट का फास्ट चार्जर आउट ऑफ बॉक्स देखने को मिलता है। Realme यहाँ पे दावा करता है कि 35 मिनट में 100% चार्ज करके दे देगा, जो कि काफी अच्छी बात है। और टाइप सी ऑब्वियसली देखने को मिलता है। Mi Note 10 में आपको देखने को मिलता है 5260 mAh की बैटरी, 30 वाट का फास्ट चार्जर आउट ऑफ बॉक्स देखने को मिलता है। Redmi यहाँ पे दावा करता है कि 30 मिनट्स में 58% चार्ज करके दे देगा और 65 मिनट्स में 100% चार्ज करके दे देगा, जो कि काफी अच्छी बात है।
और मुझे लगता है यहाँ पे विनर रहता है Mi Note 10, क्योंकि जो बैटरी है वो काफी बड़ा है। टाइप सी ऑब्वियसली यहाँ पे भी दिया गया है। अभी दोस्तों बात करते हैं मेन पार्ट जिसके ऊपर गेमिंग परफॉर्मेंस डिपेंड करता है। Mi Note 10 में आपको देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 730G चिपसेट, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है, 8 नैनोमीटर में बेस्ड है। इसका जो जीपीयू है Adreno 618 जीपीयू। जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा। लेकिन गाइस Realme X2 Pro में यहाँ पे काफी पावरफुल प्रोसेसर दिया है। यहाँ पे देखने को मिलता है Qualcomm Snapdragon 855 Plus चिपसेट, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है, 7 नैनोमीटर में बेस्ड है। इसका जो जीपीयू है Adreno 640 जीपीयू। जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो काफी अच्छा एंड काफी अच्छा क्वालिटी मिलेगा Realme X2 Pro में, क्योंकि यहाँ पे सबसे पावरफुल प्रोसेसर दिया गया है। दोनों फोन में ही आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलता है। आप बात करते हैं स्टोरेज एंड प्राइस के बारे में। Realme X2 Pro का जो 6GB 64GB 27,000 रुपीज के आसपास लॉन्च किया है चाइना में, और दोस्तों जो 8GB 128GB 29,000 रुपीज के आसपास, जो 12GB 256GB वो 34,000 रुपीज के आसपास चाइना में लॉन्च किया है। लेकिन दोस्तों जो Mi CC9 Pro चाइना में लॉन्च किया है, यानी कि Mi Note 10 जो चाइना में लॉन्च किया है, वो दोस्तों जो बेस वेरिएंट 6GB 64GB वो आपको देखने को मिलता है दोस्तों 27,000 या 28,000 रुपीज के आसपास। आप बात करते हैं कौन सा फोन वैल्यू फॉर मनी फोन। दोनों फोन दो कैटेगरी की है। अगर आपको कैमरा चाहिए, अगर आपको कार्व डिस्प्ले चाहिए, तो दोस्तों आप यहाँ पे Xiaomi के पास देख सकते हो। अगर आप गेमिंग के लिए आगे बढ़ना चाहते हो, आपको जल्द से जल्द फास्ट चार्ज चाहिए, तो आप Realme के पास देख सकते हो। दो फोन दो कैटेगरी की है। आपको जो पसंद आता है, आप जिसके लिए डिपेंड करते हो, जिसके लिए फोन खरीदना चाहते हो, आप उसके पास देख सकते हो। मैं आपको बता दिया हूं। ऐसे भी दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और शेयर भी कर देना आपके दोस्तों के साथ, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी बजा देना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो हर रोज लाता रहता हूं सबसे पहले आप लोगों के लिए। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में। तब तक हमारे साथ बोलते रहिए भारत माता की जय।